सलाम वालेकुम अरबाज भाई। वालेकुम सलाम भाई। अरबाज भाई, ये कौन सी नस्ल में मेंढा है? ये कर्नाटकी मेंढा है भाई। कर्नाटक। क्या हथियार में है यार, बहुत माशाल्लाह हथियार है माशाल्लाह। इसके। इसके हथियार की थिकनेस देखो ना, कितनी जाडी है। माशाल्लाह। कितनी दांत पर है? 8 दांत पे है भाई। वजन? वजन रहेगा 75 केजी के ऊपर। 75 के ऊपर। क्या रेट क्या है इसका? ये भाई 52,000 रुपये आस्किंग है इसके। 52,000 रुपये आसिम। हाँ। निगोशियबल हो जाएंगे ना? नेगोशियबल होगा भाई। ठीक है, आपका कॉन्टेक्ट नंबर बताओ। 7972 हाँ। 899 080। ये देखने आने के रहेंगे तो कहाँ पे आना पड़ेगा? ये अपना नवी जिंदगी में मोहम्मद अली रोड, हाँ। कस्तूरबा नगर हाँ। पे अपना एड्रेस है। और गूगल स्टार एल्यूमिनियम के गली में बोर्ड में। ठीक है, चलता भाई। किसी को अगर मेंढा पसंद आ रहेगा तो अरबाज भाई से कांटेक्ट करो। बहुत नायाब मेंढा है भाई।